बॉस कंपनी की वॉशिंग मशीन यूज्ड कंडीशन के अंदर आप दोस्तों के सामने है। ज़बरदस्त कंडीशन है इसकी। थोड़ा बहुत इसको इस्तेमाल किया गया है। तमाम के तमाम कंपोनेंट्स और पार्ट्स जो है वो वर्किंग कंडीशन के अंदर है। कीमत इसकी थोड़ी बहुत आगे पीछे हो सकती है। वाह, लाला रुख कॉलोनी वाह के अंदर इसकी लोकेशन है। 22,000 रुपये इसकी डिमांड है। अगर आप दोस्त लेना चाहते हैं तो इसके ओनर से रब्ता कर सकते हैं। इसके ओनर की डिटेल पहले कमेंट के अंदर है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।